तो मेरा नाम है बिल्लो भाटी, थोड़ा मीठा थोड़ा जज्बाती। तो आपको तो पता ही होगा कि पिछली बार कमला ने किया था ग्रैनी टू के घर से हेलीकॉप्टर एस्केप, पर आज हम कहेंगे कमला को कि बोट एस्केप कर। चलो कमला को देखते हैं कहाँ है वो। कमला, मैं थक गया अपने घर से आते हुए कमला के घर। कमला, कहाँ है तू? कहाँ है तू? ओए, ये दरवाजा खुला हुआ है। कमला तू ठीक है? हाँ, जब मैं पिछली बार उस ग्रैनी के घर से हेलीकॉप्टर एस्केप कर रही थी ना, और जब मैं सीढ़ियों से गिर रही थी, फिर ना मैं एम्बुलेंस से ना हॉस्पिटल गई थी। फिर डॉक्टर कहते कि आप आराम करो वरना आपकी ना डेथ हो जाएगी। पर कमला तूने तो कहा था कि हम ग्रैनी टू के घर जाएंगे आज भी। हाँ, जाना तो है, बोट एस्केप करेंगे ना आज हम। हाँ चल मैं जाता हूँ, तू ना पीछे से आ जियो, ठीक है, ताकि हम चले जाएं। बाय कमला, पीछे से आती रह, मैं जा रहा हूँ। चलो भाई, कमला तो पीछे आ रही है। अब चलते हैं ग्रैनी टू के घर में, क्योंकि मैं भी थक गया हूँ। क्यों? मम्मी, डरा दिया मेरे को। कमला बड़ी गंदी है। चलो भाई, अब चलते ही हैं ग्रैनी टू के घर में। चलो चलो, कमला आ रही है ना तू? तो भाई हम आ तो चुके हैं ग्रैनी टू के घर में। ओए कमला, मैं तो थक गया बड़ा। हाँ, तो थक गया तो मैं क्या करूं? कमला चल, अब तेरे को आगे चलना है, तेरे को पता था ना क्या करना है। हाँ मेरे को पता है, पहले इस वाले कमरे के अंदर जाऊंगी, यहाँ पर वो होगा शोर करने वाला, इसको दबाऊंगी, फिर शोर हो गया, अभी फिर से दबाऊंगी, फिर से शोर हो गया, एक बार और दबाऊंगी, फिर से शोर हो गया। पीछे चल जाती हूँ ताकि ये नल्ली बुढ़िया आ जाए और दरवाजे के अंदर चल जाए और मैं इसको बंद कर दूँ। ये देख, यहाँ पर भी डोर लॉक मिल गया मेरे को, जैसे पिछली बार मिल गया था। कहाँ से आ रही है नल्ली बुढ़िया? नल्ली बुढ़िया कहाँ से आ रही है? कमला वो आती होगी, इतना इंतजार तो कर लिया कर। कमला वो दिखागी। हुई मेरी कमला, फोड़ूंगी हमला, हुई हुई बोली, होली समोली। ले ग्रैनी, मैं तेरे को डोर के अंदर बंद कर दिया, अब कर तो होली मोली मोली। देख, ड्रॉर है, इसके अंदर बोट की चाबी है। कुणाल देख, बोट की चाबी मिल गई। हाँ कमला, बोट की चाबी मिल गई तो मैं क्या करूं? तो हमको बोट एस्केप नहीं करना था? हाँ मैं तो भूल ही गया था, सॉरी कमला, मैं भूल गया था। इस ड्रॉर के अंदर क्या है? हाँ, सिक्योरिटी की चाबी है। इससे वाला दरवाजा खुलेगा ना कुणाल? हाँ कमला, ये वाला दरवाजा खुलेगा। मेरी जीभ लड़खड़ा जाती है। इसके अंदर क्या? आज भी स्टनगन यहीं पर ही पड़ी हुई है। चलो अब ग्रैनी को मारती हूँ। कहाँ है नल्ली बुढ़िया? नल्ली बुढ़िया, पहले आवाज तो कर ले कमला। कमला पहले फेंक तो दे इसको ताकि शोर हो जाए। हाँ फेंक रही हूँ, ये ले, पटक दी मैंने, एक और बार पटकूंगी। चलो उठा लेती हूँ। हुई मेरी कमला, फोड़ूंगी हमला, कुणाल देख, अभी भी है ना पापा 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 कर रही थी। कमला पिछली वीडियो में भी तो इनने यही करा था। हाँ मेरे को याद है। इस ओवन के अंदर क्या है? हैंडविल को पका रही थी ये। हाय हाय, गंदी बुढ़िया है। इसके अंदर क्या? इसके अंदर तो डक्ट टेप है। अभी नहीं उठाऊंगी इसको, क्योंकि इसको यूज ही नहीं है। ये मीट का मैं क्या ही करूंगी अब। अभी उस पिल्लू को तो आज मैं मार के दिखाऊंगी, ठीक है ना कुणाल? हाँ कमला, तू आज ना पिल्लू को मारियो, देखते क्या होता है। इसके अंदर क्या है? कुछ भी नहीं, खा लिया है तो एकदम। चलो, इसके घर में टीवी भी है, क्लॉक तो ऐसे खुलती है। इसके अंदर क्या है? सब कुछ तो इन्हें खाली भर के रखा हुआ है। इसके अंदर क्या है? मैं तो बैठ गई। ये तो रेंच है, इसका मेरे को पता है क्या काम है। तू ना बताइए कुणाल, मैं खुद बताऊंगी आज तेरे को इसका क्या काम है। हाँ, यहाँ पर जाऊंगी, फिर पानी को बंद करके आऊंगी। बंद हो गया। चलो अब पिल्लों को मारूंगी, इतनी तेज तेज मारती हूँ ना मैं, स्टनगन से मारूंगी, और वो भी। फिर कमला, तेरे को पता है तेरे से मिलने कौन आएगा? तेरे से मिलने ना एक मेहमान आएगा, देख लिए कौन है वो। अपने प्यारे स्टनगन उठा लेती हूँ, फिर देखना मैं ना उस पिल्लू को भी मार के आती हूँ। चलो, पिल्लू को तो मार दूं मैं कम से कम। पिल्लू, मेरा प्यारा पिल्लू, पिल्लू कहाँ पर है? तो ये रहा, इसको मारूं अभी कुणाल? मारूं क्या, बता ना। हाँ कमला, मार दे अभी। मारती हूँ। ये ले। मम्मी, इसको तो मर गया, ये तो मर गया। मैं क्या करूं? अब ग्रैनी को मारूंगी इसी से ही। हाँ, अब तो यहाँ से मेरे को क्रोबार मिल गया मेरे को। ग्रैनी यहाँ भी रही है या नहीं भी आ रही? अब देखती हूँ
आती है ये नल्ली बुढ़िया, आती है ये नल्ली बुढ़िया। हुई हुई हुई, तूने मेरे बच्चे को मारा, तू क्या कर लेगी? तू तो कमला है ना, कमला तो नौकरानी, तू मेरे बच्चे को मारेगी? ग्रैनी थ्री के घर में मैं तेरे को छोड़ूंगी नहीं, तेरे को डरा डरा के ना ऊपर ही पहुंचा दूंगी। अरे कुणाल है कौन? कमला, स्लेंडरीन है यही। चलो अपनी फिर से स्टन गन उठाऊंगी, अब ग्रैनी को मारूंगी। आ भी रही है क्या? दरवाजे को ना बंद कर देती हूँ, अब शायद से आएगी नल्ली बुढ़िया। आ जल्दी, फिर से शोर करूंगी। कमला चल, अब ना ग्रैनी आती होगी। हाँ हाँ, बाहर जाके देखती हूँ अभी। आ तो अचानक से ना आ जाए मेरे मुंह के अंदर। मुंह के अंदर कुछ भी बोलती हूँ मैं। चलो यहाँ से देखती हूँ। हुई मेरी कमला, पापा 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 पापा, मम्मा मेरे को मारो। कमला वो देखो, आज ना वो पापा पापा कर रही थी, कितना अच्छा लग रहा था ना उसको देख के इतने दिनों बाद। कमला चला, मैं तेरे से आज एक क्वेश्चन पूछूं? पूछ। आज हम कौन सा एस्केप कर रहे हैं? बोट एस्केप। अच्छा, तो हमको वहाँ से क्या चाहिए? क्रॉबार। यहाँ से क्रॉबार ले लेती हूँ। वेरी गुड कमला, तेरे को सब कुछ पता था। मैं पता नहीं क्या बोलता रहता हूँ। वो सब तो ठीक है, देखिए मेरे पैरों के बीच में आ गई थी। ये बुक को निकालती हूँ, यहाँ पर घुस के देखती हूँ क्या है। क्या है यहाँ पर? बोट का स्टीयरिंग व्हील मिल गया मेरे को। चलो इसको लगा के आती हूँ अब नीचे, और फिर मैं पहली बार अपने बोट के दर्शन करूंगी। हाँ कमला, बोट ना नीचे ही है। एक काम कर, मैं तेरे को बताता हूँ, नीचे चल। आ गई है ना? अभी ये वाला जो कमरा है ना, ये खोल। खोल खोल दिया। अब यहाँ पर चल, देख ये रही हमारी बोट। हाँ कितनी सुंदर बोट है, स्टीयरिंग व्हील लगा दिया मैंने। अच्छा करा ना? कमला, जब तेरे को पता है कि तूने अच्छा करा है तो मेरे से क्यों पूछ रही है बार बार? तो मेरे से जुबान लड़ाएगा? ये ले ये ले ये ले। हाँ मेरे को मारा। कमला तो बहुत गंदी है। अपनी प्यारी स्टन गन उठा लेती हूँ। अब देखियो, मैं ना नहीं क्रॉबार ही उठा लेती हूँ। चल नहीं, स्टन गन ले लेती हूँ, क्रॉबार ही उठा लेती हूँ। कमला स्टन गन उठा ले। ठीक है, स्टन गन उठा लेती हूँ। पहले ग्रैनी को मारूंगी, फिर तेरे को मारूंगी। पर मेरे को क्यों मारेगी? तो भूल गया तो मैं तेरे को क्यों मारूंगी? क्यों? मेरे को क्यों मारेगी तू? क्योंकि तेरे को मेरा बर्थडे याद नहीं है। मेरा बर्थडे आने वाला है, तेरे को पता भी है। कमला, कब है तेरा बर्थडे? हाँ मेरे को याद है, 7 मई को आता है ना तेरा बर्थडे, है ना कमला? अच्छा तेरे को याद था। चला हम ना बर्थडे सेलिब्रेट भी करेंगे, वो भी ग्रैनी के घर आके। चलो पहले शोर कर देती हूँ, फिर से शोर कर देती हूँ, फिर से शोर कर देती हूँ, और ये फिर से शोर कर देती हूँ। अब ये बुढ़िया आएगी तो मैं ना उसको करंट लगा दूंगी। मेरी जीभ में पता नहीं क्या चला गया था। चलो अभी जाके ना यहाँ पर देखती हूँ। ग्रैनी, नल्ली बुढ़िया, कहाँ है तू? आजा, कहाँ है तू? फिर से शोर कर दिया मैंने। अच्छा करा ना कुणाल? हाँ अच्छा ही करा। मैं तो थक ही गया। कमला, मैं बैठ जाऊँ? नहीं, तू नहीं बैठेगा कहीं पर भी। अच्छा ठीक है कमला। पर अब नल्ली बुढ़िया कब आएगी? नीचे जाके देखूं? नहीं, मेरे को तो डर लग रहा है, फिर से आवाज ही कर देती हूँ। कमला, तेरे को डर क्यों लग रहा है? उसको छोड़, देख नल्ली बुढ़िया आ गई। हेलो मेरी कमला, पापा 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 पापा, मम्मा मेरी कमर तोड़ दी, पहली मैं इतनी बुढ़िया हूँ। कुणाल देख ये क्या बोल रही थी? सुना था कमला मैंने। चला आप क्रोबार उठा ले, अब ना 2-3 जो पेटी है ना उनको भी खोलना तेरे को। हाँ हाँ जा रही हूँ, नीचे ही है ना वो पेटी, एक खजाना होगा पक्का उसमें। देखती हूँ क्या है इसके अंदर। क्या है? वेपन की चाबी। इसका मैं क्या करूंगी? कमला पता नहीं क्या करेगी, पर ना एक और ऊपर पेटी है। पता नहीं मैं क्या बोल रहा था अभी, पता नहीं मेरे को खुद भी। चल कमला, एक और पेटी है, वो जाके खोल। हाँ हाँ जा रही हूँ। कमला वो देख, वही दरवाजे के वहां पर ना एक पेटी है। हाय मेरे को पेटी दिख गई। इसके अंदर क्या? पैडलॉक की चाबी मिल गई। मैं तो अब बोट एस्केप कर लूंगी। कमला अभी तूने क्या बोला? अपनी जीभ को क्या करके बोला है? इतनी हंसी आ रही थी। ले ले ये ले। कमला, मेरे को ऐसे तूने मारा क्यों? क्योंकि तूने मेरा मजाक उड़ाया, और तेरे को पता नहीं है मैं हूँ भूतों की महारानी। हाँ भूतों की नौकरानी। क्या बोला तो? हाँ हाँ, भूतों की महारानी। कमला देख, अभी यहाँ पर लगना है। ठीक है लगा रही हूँ। इसको नीचे कर दिया मैंने। फिर से अच्छा काम करा ना मैंने? हाँ अच्छा काम ही करा होगा, सपने में। क्या बोला तो?
कुछ नहीं, तूने बहुत अच्छा काम करा। कुणाल अब क्या लाना है ऊपर से? पता नहीं कमला, जो तेरे को मिलेगा तू ले आई हो, उसमें मेरा क्या काम। स्टन गन उठा लेती हो अपनी, ग्रैनी को मार दूंगी। नल्ली बुढ़िया, अरे ये मैं कहाँ चली गई थी? यहीं पर ही होगी पक्का। नहीं यहाँ पर तो कहाँ ही होगी, क्योंकि वो तो नीचे आई नहीं, सॉरी ऊपर नहीं आई। मैं पता नहीं क्या ही बोलता हूँ। इसके अंदर कुछ है? कुछ भी नहीं है। ओए सेफ की चाबी है, इसको मैं ना अभी उठा लूंगी। अच्छा कर लेती हूँ, वैसे मैं भी ना अच्छी गेम्स ना खेल ही लेती हूँ। गेम्स तो नहीं है, वैसे मैं असली में ही आई हूँ यहाँ पर। चलो, पर मैं ना इसको ऐसे फेंकूंगी, आवाज हुई है। अब फिर से इसको ऐसे फेंकूंगी, फिर से आवाज हुई है। अब फिर से फेंकूंगी, फिर से आवाज हुई है। अब कौन आएगा? नल्ली बुढ़िया। ये तो ग्रैनी की आवाज है, यहीं से आ रही है क्या? हेलो मेरी कमला, पापा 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 मम्मा, मेरे को फिर से झटका लगा दिया, मैं तो मरी जाऊंगी झटके से। कमला देख वो क्या बोल रही थी नल्ली बुढ़िया। हाँ मैं देख रही थी, इसके अंदर तो कुछ नहीं था। यहाँ पर कुछ होगा। गैसोलीन कैन मिल गया मेरे को, बोट एस्केप करने में आसानी हो जाएगी। इसको कुणाल तू पी ले, मर जाएगा ताकि तू। कमला तू क्या बोल रही है? मैंने इसको पीता, हट। हाँ मजाक कर रही थी मैं, सीरियस क्यों ले लेता है मेरी बातों को? कमला तेरे लिए एक शायरी बोल लूं? बोल। मेरे दोस्त ने कहा कि बर्गर की टिक्की अच्छी है, और फिर मैंने कहा कि कमला गधे की बच्ची है। क्या बोला तो? ये ले ये ले ये ले, देख मैंने इसको ना भर भी दिया। अब देख मेरे को ना आसानी होगी। अब मेरे को क्या लाना है बताइए कुणाल? कमला जो तेरे को, मैं पता नहीं क्या ही बोल रहा था अभी। कमला जो तेरे को भी मिलेगा ना वही ले लियो, देख ले अगर तेरे को जो भी मिलता है। हाँ मेरे को याद है, मैंने सेफ की चाबी देखी थी ना वो ड्रॉअर में, उसको ले लेती हूँ। और क्या पता वो जो सेफ में से स्पार्क प्लग मिल जाए। क्या कुणाल, मिल भी तो सकता है। हाँ कमला मिल सकता है, मिल सकता है। ये देख मेरे को सेफ की चाबी मिल गई। अब नीचे जाऊंगी और सेफ में से देखूंगी कि क्या मिलता है। चलो इतने तो नीचे तो जाऊं मैं। कमला क्या पता अगर तेरे को स्पार्क प्लग ना मिले तो क्या होगा? मैं तो उदास हो जाऊंगी, मेरा बर्थडे भी तो आने वाला है, तेरे को याद है ना? कमला पहले स्टन गन उठा ले, जिससे ग्रैनी को तू मार दे, वरना ग्रैनी तेरा कचुम्बड़ी बना देगी। पता नहीं मैं क्या बोल रहा था। आवाज कर देती हूँ, ये ले। मैंने फिर से आवाज कर देती हूँ, ये ले। फिर से आवाज नहीं करूंगी, आती होगी वो नल्ली बुढ़िया। आजा नल्ली बुढ़िया, कहाँ से आ रही है? मैं थक ही गई, मैं अब सोऊंगी घर जाके। हाँ कमला सो जाओ, पर अभी ना तू बोट एस्केप करने आई है तो जल्दी से कर लियो। नल्ली बुढ़िया आई नहीं तो मैंने फिर से शोर कर दिया, क्या पता अब आ जाए। हाँ कमला आ सकती है, नीचे ना जाइयो पर तू। कहीं से भी आ सकती है नल्ली बुढ़िया, यहाँ नीचे जाके देखो, नीचे जाके। आजा मेरी नल्ली बुढ़िया, प्लीज आजा, देख तू अच्छी है ना, प्लीज आजा। मेरे को तेरे को एक बार बस करंट लगाना है, देख फिर मैं तेरा ना बोट चुरा के भाग जाऊंगी। सॉरी मैं क्या बोल रही हूँ, इस ग्रैनी को ना पता ना चल दे, वरना है तो मेरे को मार ही डालेगी। अरे आ भी जा नल्ली बुढ़िया, कहाँ पर खाना खा रही है? कमला क्या बोल रही तू? खाना खा रही है? वो तो खाना ही नहीं खाती। फिर वो इतनी मोटी कैसे है? पता नहीं कमला वो कैसी है इतनी मोटी। अरे आ भी जा नल्ली बुढ़िया, कहाँ पर है? कुणाल मैं बोट एस्केप इतना कर दूं जब तक ये आ रही है। आगी मेरी कमला है पागल, करूंगी हागल, हुई बुआ मम्मा। मेरे को तो ये मार ही डालेंगी ये ग्रैनी। एक काम करती हूँ, यहाँ से ना बोट चुरा के ना भाग जाऊंगी और फिर वो ग्रैनी को मजा से खाऊंगी। कमला बस हमारा ना बोट एस्केप होने वाला है। वो सब तो ठीक है, पर अभी बोट की चाबी, सॉरी सेफ की चाबी कहाँ पर है? यहीं कहीं तो फेंकी थी मैंने। कुणाल मेरे साथ ढूंढने में हेल्प करवा। अच्छा ठीक है, चल नीचे चल, यहाँ पर देखें कहीं होगी। वही तो देख रही हूँ, इसके अंदर तो बोट की चाबी थी, ये तो मैं ले ली, और ये रिसेफ की चाबी मिल गई। अब देखियो मैं ना वहाँ पर जाऊंगी और बोट एस्केप कर लूंगी, ठीक है ना? अब देख यहाँ पर आऊंगी, स्पार्क प्लग मिल जाएगा। अब ये स्पार्क प्लग मिल गया मेरे को, और अब नीचे जाके ना स्पार्क प्लग लगा दूंगी। पता नहीं इसका नाम भी इतना बड़ा क्यों है, छोटा सा ही है पर मेरे को बोलने में दिक्कत हो रही है। चलो नीचे जाऊंगी और अब स्पार्क प्लग लगा दूंगी, फिर मैं ये गैसोलीन कैन भी चोरी करके जाऊंगी। अब बस मेरे को चाहिए बोट की चाबी, है ना? बोट की चाबी चाहिए होगी।
मेरे ख्याल से तो मेरे को हाँ कमला को बोट की चाबी चाहिए। ठीक है, बोट की चाबी ढूंढती हूँ। ये रही, यहाँ पर बढ़िया नीचे जाके ना बोट एस्केप कर रही हूँ। चल कुणाल चल नीचे चल, मेरे साथ बोट एस्केप कर। हाँ हाँ कमला चल, बोट एस्केप करते हैं। हाँ हाँ चल रही हूँ, चलो बोट एस्केप करेंगे। ये कमला ये सब छोड़, देख बोट चल गई हमारी। चल कमला चल। ये गाइस लाइक करते रहना ताकि हम और अच्छी वीडियोस लाते रहें। पता नहीं मैं क्या बोल रहा था अभी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। बाय बाय सभी को, बाय बाय।